नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल टेक्नो राजस्थान में। तो दोस्तों, जो वैकेंसी आई थी जेवीएनएल के अंदर स्टेनोग्राफर, जूनियर असिस्टेंट, कॉमर्शियल असिस्टेंट एंड इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट, उससे रिलेटेड आप दोस्तों काफ़ी लंबे टाइम से जो सवाल पूछ रहे थे कि इनकी टाइपिंग टेस्ट की जो डेट कब है। तो दोस्तों, इसी से रिलेटेड जो ऑथेंटिक एंड ऑफिशियल अपडेट्स आ चुके हैं हमारे पास। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, आप देख सकते हैं दोस्तों, जो आरजी गुप्ता इन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसके ऊपर पोस्ट किया है आज ही 3 घंटे पहले। आप देख सकते हैं, वीडियो मैं दिन में बनाने वाला था बट मैं किसी वजह से बाहर था इसलिए नहीं बना पाया। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि द टाइप टेस्ट फॉर कॉमर्शियल असिस्टेंट इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट हैव बीन डिसाइडेड टू कंडक्ट ऑन 23rd एंड 24th September, डेट फॉर स्टेन ऑन 26th September। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जो कॉमर्शियल असिस्टेंट आपका जूनियर असिस्टेंट है, जो एलडीसी की टाइपिंग टेस्ट आपकी रहेगी 23 सितंबर को। ठीक है, मैंने आपसे पहले ही कह दिया था कि 17 सितंबर के बाद होगी इनकी जो टाइपिंग टेस्ट रहेगा। तो इसमें जो कॉमर्शियल असिस्टेंट है एलडीसी जूनियर असिस्टेंट की 23 तारीख को रहेगी। एंड उसके बाद जो इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट है सूचना सहायक की जो टाइपिंग टेस्ट आपका रहेगा 24 सितंबर का। ठीक दोस्तों, आप देख सकते हैं जो आरजी गुप्ता ने ट्वीट किया है ऑफिशियली। ठीक है, तो ये ऑथेंटिक है और यही सही है, क्योंकि जो भी ऑफिशियल अपडेट्स आती है जेवीएनएल की तो ये अपने ट्विटर हैंडल पे डाल देता है। तो जो इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट रहेगा 24 सितंबर को रहेगा। ठीक है, एंड बाकी बात रही स्टेनोग्राफर की, तो स्टेनोग्राफर का जो टाइपिंग टेस्ट रहेगा 26 सितंबर को होगा। एंड जो इनका एक जो टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम सेंटर रहेगा वो जयपुर के अंदर रहेगा। एंड जो जहाँ तक मेरा मानना है, जो आपका सेंटर भी रहेगा जो आर्या कॉलेज है कुकस के अंदर, वहाँ पर हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर राजस्थान के टाइपिंग का जो भी एग्ज़ाम होता है वहीं पे होता है। आर्या कॉलेज है जो कुकस के अंदर। ठीक है, तो ये डेट रहेगी 23 सितंबर है कॉमर्शियल असिस्टेंट जूनियर असिस्टेंट एलडीसी की रहेगी। एंड जो 24 सितंबर है इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट सूचना सहायक की। एंड जो 26 सितंबर रहेगी वो स्टेनोग्राफर की। ठीक दोस्तों, आप देख सकते हैं ये अपडेट सही है जो आरजी गुप्ता ने आज ही पोस्ट किया है अपने इस पे ट्विटर अकाउंट पे। एंड इसी के साथ ही एक और जो अपडेट है वो मैं आप सभी को बता देता हूँ, जो जूनियर असिस्टेंट से रिलेटेड है, कि जो इन्होंने बताया था कि इसके अंदर माइनस मार्किंग नहीं रहेगी। जो ये कॉमर्शियल असिस्टेंट एंड जो जूनियर असिस्टेंट के रिगार्डिंग इन्होंने बताया, तो देख सकते हैं जो आरजी गुप्ता ने बोला है कि नो नेगेटिव मार्किंग इन टाइपिंग टेस्ट फॉर जे एंड सी है। तो इसका मतलब है जूनियर असिस्टेंट एंड जो कॉमर्शियल असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट रहेगा इसके अंदर माइनस मार्किंग नहीं रहेगी। तो ये सवाल जो हमारे दोस्त है वसीम खान, इन्होंने पूछा था कि जो माइनस मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी, तो इन्होंने आरजी गुप्ता ने कहा कि माइनस मार्किंग नहीं रहेगी। दोस्तों, इन्होंने पोस्ट किया है जो आरजी गुप्ता है सीएमडी जेवीएनएल के। ठीक है, तो जो भी ये इसी ट्विटर पे अपनी अपडेट्स दे देते हैं जेवीएनएल से रिलेटेड। तो दोस्तों, आपको ये बतानी थी जानकारी। और आप जो काफ़ी टाइम से डेट भी पूछ रहे थे मुझसे टाइपिंग टेस्ट की, तो देख लीजिए दोस्तों, ये हो चुकी है फिक्स, इसी तारीख को रहेगा। तो आप सभी के पास बहुत कम टाइम बचा है, तो अच्छा सा एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लीजिए। जितना हो सके उतना ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। ठीक दोस्तों, तो आप देख लीजिएगा ये जानकारी, तो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा, एंड पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करेगा एंड अपने दोस्तों के साथ भी ये जानकारी शेयर कर दीजिएगा कि जो डेट आ चुकी है टाइपिंग की। ठीक है, और इससे रिलेटेड जल्दी जो ऑफिशियल विज्ञप्ति प्रेस नोट भी आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा, एंड पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा। एंड आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए।